कैसे अननोइंगली कॉफ सिरप के नाम पर शराब बेची जा रही थी। हेरोइन कॉफ सिरप, इसके प्रोडक्शन को 1910 में बंद कर दिया गया था, जब देखा गया कि जितना सोचा था उससे भी ज्यादा इसका नशा बहुत ज्यादा है। उसके बाद 1924 में यूएस ने भी इसे बनाना इलीगल कर दिया। वैसे ऐसे सिरप इंडिया में बहुत आए थे, जिसे शराबी लोगों को पता चलते ही वो इसे पीने लगे, लेकिन फिर बाद में उन पर भी गवर्नमेंट ने रोक लगा दी। वैसे आपको किसी सिरप का नाम याद है तो कमेंट्स में जरूर बताना। नंबर 3, ए शेयर्स को सब्सक्राइब करना और घंटी को दबाना ना भूलें। वीडियो को लाइक करें और अपने खानदान और दोस्तों के साथ शेयर करें।